Namaskar, good evening friends, and welcome to the third edition of Smart Money Seminar 2018 organized by PIFA, that is Pune Independent Financial Advisors Association. My name is Harshvardhan Bhusari. I'm one of the directors of PIFA and will be your host for the evening. Thank you for taking time out of your busy schedule and attending this seminar. It is simply amazing to see you all here on a working day. We are doing live streaming of the event today as well. I cordially welcome all our friends who are watching this live in different parts of the country and abroad. Thank you for your inquisitiveness and interest in learning more about managing money smartly. We believe that investor awareness programs are the stepping stone for investor of any type, a seasoned one or a newcomer. These programs help any investor to become more mature. Remember, listening and adhering to wisdom from expert speakers or advisors has always to be a preferred choice. It helps investor to differentiate between what is called the noise and sound advice. It is because of these reasons that such investor awareness seminars are an essential need for the society. We hope to create informed investors through these programs. Well, to begin with, I request you to please put your mobile on silent mode and put it on flight mode if possible. It is PIFA's endeavor to bring to you the best of speakers to help you take smart decisions regarding your money matters. With your support, we have made Smart Money Seminar a regular feature in the events calendar of the city of Pune. This year, the core committee of PIFA, with support from our sponsors, had arranged two hugely successful events earlier at this very venue on 8th February and 6th April. Just to inform you about the event flow for today's evening, we will begin with a short speech by past president of PIFA, Mr. Bhushan Mahajan, and by PIFA's newly elected president for the financial year 2018-19, Mr. Dhairyashil Patil. Our first speaker for the evening will be Mr. Nilesh Shah, followed by Mr. Hitesh Mali. I am sure that all of you will be getting some huge value addition by attending this seminar, and it will help you in making smart money management decisions. I would now invite the past president of Pune Independent Financial Advisors Association, Mr. Bhushan Mahajan, to tell more about our association and its objectives. Please welcome Mr. Bhushan Mahajan. Thank you, Harshvardhan. President Dhairyashil Patil, our guests for today evening, starting with Managing Director of Kotak Mutual Fund, Nilesh Bhai Shah, who is known for his sharp acumen and immense oratory skills. In fact, he has a unique ability to link our financial challenges to events and analogies in history and mythology, and even to the current unrelated scenarios. And above all, he has that inevitable smile which connects with the audience immediately. We also have Hitesh Bhai, who is a strategic consultant to a host of mutual funds, a motivational speaker, inspirational speaker, who has conducted more than 10,000 investor conferences, distributor conferences all over the country. Ladies and gentlemen, we are here for a royal treat today evening. Every minute, let me assure you, every minute which you are going to spend here, invest here, is worth its weight in gold. As my friend Harshvardhan said, you all are going to take away something solid, something concrete after today's session. Friends, I have been given the task to tell you about the genesis and of PIFA and why PIFA. Bandhu Bhaginino, पीफाची कहानी सांगायची तर तुम्हाला एक छोटीशी गोष्ट मला सांगायला लागेल. आता शेअर बाजार हा नेहमीच मेरी गो राऊंडसारखा तेजी आणि मंदीची आवर्तनं करत असतो, आपल्याला माहीतच आहे. असाच एक मंदीने गांजलेला गुंतवणूकदार विष्णूच्या देवळात गेला. मी शेअर घेतले तर दुसऱ्या दिवशी पडतात. मी म्युच्युअल फंडात एस आय पी केली तर ती निगेटिव्ह जाते. रात्र चिंतेने झोप येत नाही. एफ डी केलं तेच बरं होतं की काय असं सारखं वाटत राहतं. आणि त्यात संधी मिळेल तिथे बायको टोमणे मारत राहते. देवा मी काय करू, मला झोप येत नाही. शेषनागावर पोहोडलेली विष्णूची मूर्ती समोर होती. तिने हळूच डोळे उघडले, म्हणजे असा घाबरू नकोस,
असा निराशही होऊ नकोस. तुझे प्रॉब्लेम किरकोळ आहेत रे. माझे प्रश्न बघ ना. आता माझी पत्नी, माझी बायको ही लक्ष्मी, या पृथ्वीतलावरचा प्रत्येक माणूस तिची आराधना करतो. बरं, त्याच्याकडे ती गेली तर तो परतही पाठवत नाही. आता मी संसार कसा करायचा? मी कोणाकडे जायचं? तुझे प्रश्न सोपे आहेत रे. जसा रात्रीनंतर दिवस सुरू होतो तसं मंदीनंतर तेजी येणारच आहे. तू फक्त पेशन्स ठेव, आक्रस्ताळीपणा करू नको, कोणावर चिडचिड करू नको. सगळं छान होणार आहे. काही दिवसांनी कुबेरच तुझ्याकडे चाकरी करायला लागेल. गुंतवणूकदाराचं समाधान झालं. तो शांत चित्ताने घरी आला. त्याने टी व्ही बंद केला. रोजचे भाव पाहणं बंद झाल्याबरोबर त्याला शांत झोप लागायला लागली. असो मित्र, अशाच एका मंदीत विफाचाही जन्म झाला आहे. आता भगवान श्रीकृष्णांची गोष्ट आहे तर श्रीकृष्णांनी म्हटलेलंच आहे, यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवती भारता अभ्युत्थानम धर्मस्य तदात्मनम सृजान्यमहम. जेव्हा जेव्हा धर्माचा ऱ्हास होतो, जेव्हा जेव्हा अधर्म उदयाला येतो, तेव्हा तेव्हा मी प्रगट होतो, मी अवतार घेतो आणि पृथ्वीवर पुन्हा धर्माचं राज्य निर्माण करतो. तसंच जेव्हा जेव्हा शेअर बाजाराला ग्लानी येते, जेव्हा जेव्हा जनतेचा भारतीय अर्थव्यवस्थेवरचा विश्वास उडायला लागतो, तेव्हा तेव्हा आपला स्वतंत्र आर्थिक सल्लागार म्हणजे आपला IFAO शुद्ध मराठीत आपल्या पूर्ण सामर्थ्यानिशी गुंतवणूकदाराच्या शुभचिंतक म्हणून, हितचिंतक म्हणून कामाला त्याच्या पाठीशी उभा राहतो. अशाच मगाशी म्हटल्याप्रमाणे 8 वर्षापूर्वी एका मंदीच्या दिवशी, एका मंदीच्या अवस्थेत विफाचा जन्म झाला. निवेशिकाचा, गुंतवणूकदाराचा वाटाड्या, पाथदर्शक म्हणून सक्षमपणे काम करायचं असेल तर सल्लागाराला सस्मित सेवेबरोबर प्रशिक्षणही द्यावं लागेल हे आम्ही ओळखलं. भारतीय अर्थव्यवस्थेच्या खाचाखोचा जाणून घेऊन गुंतवणूकदाराला आपलं आर्थिक धोरण कसं असावं याबद्दल जर सांगायचं असेल तर प्रत्येक गुंतवणूकदार वेगळा असतो हे जाणून घेणं आवश्यक आहे. त्याची, आम्ही ज्याला रिस्क प्रोफाईल म्हणतो, त्याची जोखीम घेण्याची तयारी प्रत्येकाची वेगळी असू शकते. ही जाणून घेऊन त्याचं बोट धरून त्याला सर्वकष, निरपेक्ष आणि निस्पृह सेवा देता येईल असे IFA तयार करणं हे विफाचं मुख्य उद्दिष्ट आहे. आणि जे आधीच क्वालिफाईड असतील त्यांना त्यांची सेवा अधिक परिणामकारकपणे कशी देता येईल हे पण आम्ही बघत असतो. या उद्देशाने आम्ही ही विफा ही संघटना बांधली आणि पाहता पाहता एका सक्षम अशा IFAची, अशा सल्लागारांची एक फौजच पुणेकरांच्या सेवेला उभी राहिली. मित्र, आमच्या प्रत्येक सभासदाला एक वेळ आहे. ते वेळ आहे तुमची स्वप्नपूर्ती करण्याचं. केवळ इन्व्हेस्टमेंट रिटर्न्स बघण्यापेक्षा गोल बेस्ड इन्व्हेस्टमेंट किंवा गोल बेस्ड इन्व्हेस्टिंग हा कन्सेप्ट, हा सिद्धांत रुजवण्याचं काम आमचा प्रत्येक सभासद करत असतो. दोस्तों, हमारे संगठन के बारे में इतना ही कहना चाहूँगा कि पुणे के बाद पुणे के कुछ चुनिंदा सलाहकारों के साथ इसका बिस्मिल्ला हुआ, इसकी शुरुआत हुई. देखते ही देखते ये कारवा बढ़ता गया और आज हमारे मेंबर लोग पुणे के IFAS से आधे हमारे मेंबर्स हैं. हमारा ख्वाब है कि भविष्य में पुणे और महाराष्ट्र के सभी, हर सलाहकार हमारे विफा से जुड़ जाए और निवेशक सेवा का यह व्रत आगे चालू रखे. जैसा कि मैंने कहा, हम सब पागल लोग हैं. कोई प्यार में पागल होता है, कोई भक्ति में पागल होता है. हमारे हर सभासद के जहन में एक ही पागलपन है, आपको आपके मंजिल तक पहुंचाना, हर कठिनाई में आपके साथ रहना. मित्रों, विफाच्या प्रत्येक सभासदाचे प्रशिक्षण निरंतर चालू असते आणि याबरोबरच आम्ही असे इन्व्हेस्टमेंट अवेअरनेस प्रोग्राम्स IAPs, गुंतवणूकदार जागर महोत्सव असे करत असतो आणि गेले 4 वर्ष ते अव्याहत करत आहोत. शेअर बाजार असो, रोखे बाजार असो, याबद्दल योग्य शब्दात, सोप्या शब्दात निष्पक्ष आणि महत्त्वपूर्ण माहिती तुमच्यापर्यंत पोहोचवावी. माझ्या मित्रांनी सांगितल्याप्रमाणे नॉईज त्यातला बाजूला करून योग्य ती माहिती आपल्यापर्यंत पोहोचवावी हा आमचा प्रयास आहे. आमच्या या प्रयासाला, आमच्या या प्रयत्नाला पुणेकर रसिकांनी प्रचंड भरभरून प्रतिसाद दिलेला आहे आणि यापुढेही देत राहतील याची मला खात्री आहे. तसेच आज मी अशी पण विनंती करेन आपल्याला की आपला प्रत्येक गुंतवणूक निर्णय आपण विफाच्या एखाद्या सभासदाच्या सल्ल्यानेच घ्यावा अशी एक कळकळीची विनंती आपल्याला मी करीन आणि तसे आपण कराल ही आशा पण व्यक्त करतो. सो फ्रेंड्स, वी आर मेकिंग अ सिन्सिअर एफर्ट टू ब्रिंग टू यू अन अनबायस्ड ॲडवाईस
which is extremely necessary in this era of information explosion. This information explosion with so many TV channels and newspapers and magazines makes one more confused than being informed or half informed or ill informed. So our aim is to assist you in making you a happy, informed, rational investor with holistic, transparent and ethical advice. So let me not take much of your time, ladies and gentlemen. Let me now take you to the most inspired and lucid treatise in investment. Over to you, Nilesh Bhai and Hitesh Bhai. Thank you. Thank you, Bhushan sir. Just before we proceed, I have a small announcement. There is a white Activa MH12 LS9154. The person had left the key on his vehicle only. So that key is with me. You can later on take it from here. I now invite PIFA President Mr. Dhairyashil Patil to the dais. He has quite a few people to thank for arranging this mega event. Please welcome Mr. Patil. Dear friends, dear investors, Nilesh Bhai, Hitesh Bhai, and all the other dignitaries, I am here to thank all these sponsors who had been really doing a lot of work for us and made all these, in fact, programs possible for us, wherein, in fact, the platinum sponsors are Axis Mutual Fund, Mahindra Mutual Fund, Sundaram Mutual Fund, and HDFC Mutual Fund. Our diamond sponsors are Kotak Mutual Fund, ICICI Prudential Mutual Fund, Mirae Asset Mutual Fund, Motilal Oswal Mutual Fund. Whereas the gold sponsors are Birla Sun Life Mutual Fund, DHFL Primerica Mutual Fund, Canarica Rebecca Mutual Fund, and silver sponsors are Principal Mutual Fund, L&T Mutual Fund, HSBC Global Asset Management Company, Invesco Mutual Fund, SBI Mutual Fund, UTI Mutual Fund, IDFC Mutual Fund, and Reliance Mutual Fund. Whereas the media partners, I also thank Sakal Papers and News.com. These are the sponsors. Thank you very much. Thank you, Patil sir. I now request Beena Shetty, the co-treasurer of PIFA, to introduce our first speaker for the evening, Mr. Nilesh Shah. Please welcome Mrs. Beena Shetty. A very good evening and a very warm welcome to all of you. I feel greatly honored and privileged to have been given this opportunity to introduce our guest speaker for the evening, Mr. Nilesh Shah, Managing Director of Kotak Mahindra Asset Management Company. Nilesh, sir, has over 25 years of experience in the financial and capital markets and has managed funds across equity, fixed income securities, and real estate for domestic and global investors. He has held senior leadership positions at Axis Capital, ICICI Prudential Asset Management Company, Franklin Templeton, and ICICI Securities during his previous assignments. Nilesh sir has been the recipient of the inaugural Business Standard Fund Manager of the Year Award, DET, in 2004. He was part of the team that received the Best Fund House Award at Franklin Templeton as well as at ICICI Prudential. He's a gold medalist chartered accountant and a merit ranking cost accountant. His hobbies include reading and educating investors on financial planning. He has also co-authored a book on financial planning named A Direct Tech. In his own words, quote, "I manage the trust and confidence of people. If I do well, I will help them realize their dreams. This job gives me the blessings of people. I can't ask for more," unquote. He is one of the few asset managers who believes that fund management is more about common sense. He takes pride in managing people's money and often says, "I'm only responsible to my investors." On a final note, a very soft-spoken and down-to-earth individual, but one of the leading opinion makers in financial circles. And we are very grateful for his presence today amongst us.
So, ladies and gentlemen, without further ado, please join me in welcoming Mr. Nilesh Shah to share his words of wisdom with us. Thank you. Thank you, Binaji. Hi, very good evening to all of you. When all of us know how to make money, there is enough material available on web. Your financial advisor would have given you enough advice. And yet we realize that many people are not as wealthy as they should be. Why does this happen? I'll give you my favorite anecdote from Mahabharata, which partially explains why this happens. Before the war was going to begin, the Pandav Sena is on one side, Kaurav Sena is on another side. In the late night, Krishna goes to Duryodhan and tells him that, why are you waging a war? So many innocent people will die. Why don't you give 5 villages to Pandavas and I will ensure that they won't go to a war with you? And Duryodhan replies that, I won't give any piece of land, forget 5 villages. Krishna then tries to explain Duryodhan that what he is doing is wrong. Pandavas are his co-brothers. They are legitimate heirs to the throne. And at that point of time, Duryodhan replies, which is probably the best couplet in Mahabharata, Janami dharmam, nachme pravrutti, janami adharmam, nachme nivrutti. O Lord Krishna, please don't tell me what is wrong. I exactly know what is adharma, but my problem is that I cannot stop practicing it. And don't tell me what is right. I exactly know what is right, but my problem is that I cannot practice it. This is Kali Yuga, so Krishna Bhagwan is unlikely to come to meet you. You'll have to live with Nilesh Shah. Or you'll have to live with all the PIFA advisors. And again, quoting Mahabharata, what is the importance of advice? Duryodhan had far more powerful resources. His army was bigger than Pandavas. He was a ruling king. And yet, he lost the battle. Pandavas had far less resources. They had just returned from Guptavas. And yet, they won the war. I don't know whether there was any betting market in those days or not, but most people who would have betted on Kauravas lost miserably, and very few people would have betted on Pandavas and they would have won handsomely. Pandavas won because they had right advisor, Krishna Bhagwan, and Kauravas lost because they followed Sakuni's advice. In the world of investment, ensures that you have Krishna with you and not Shakuni. And PIFA advisors are like Krishnas in Kali Yuga. So please take their advice in managing your wealth. This is a small presentation about how we see the market and how the economy is turning out to be. In a very simple sense, today's era can be compared with Samudra Manthan. In mythology, Devas and Danavas did Samudra Manthan. First, poison came out. And in those days, there was Mahadev who absorbed that poison. And eventually Amrut came out. Today also we are going through that churn where poison is coming out. It's coming out in terms of pains of GST, pains of demonetization.
It's coming out in terms of higher oil prices. It's coming out in terms of slower growth. It's coming out in terms of lower employment. And in this Kali Yuga, there is no Mahadev. So you have to absorb some pain. I have to absorb some pain. But if, as Indians, we can absorb this pain, then I have no doubt in my mind that we will see Amrit at some point of time. This whole presentation is, where is the poison and how will Amrit come out? There is some basic market challenge which we are facing in today's time. And the biggest market challenge is that Rajnikant is going to retire. All of you know Rajnikant. He is Indian Superman, Spider-Man, and all Marvel Avengers put together. He can do anything. Like in the South Indian movies, Rajnikant can do anything. In our market, we have Rajnikant equivalent central bankers. These are the central bankers who have immense power. In 2008, in US, AIG, Washington Mutual, Bear Stearns, Lehman Brothers were all dying. And then the US Fed came like Rajnikant, rescued everyone, settled everything. In 2013, Portugal, Spain, Italy, Greece, they had become pigs. Again, European Central Bank came, rescued everyone, settled everything. In Japan, Bank of Japan is doing this since 1991. All these people printed trillions of dollars, brought interest rates to a lower level, provided immense liquidity. And all this thing resulted into equity prices going up. Now, some of them are threatening to retire. They are saying, we won't print enough currency, we won't provide enough liquidity, we will raise interest rates. For last 10, 15 years, we have lived in an era where central banker was covering our bank. We'll have to now live with an era where central banker won't be behind us. We'll have to live without Rajnikants of financial markets, central bankers, and that will have serious implications for our equity market, debt market. How do we manage this will determine what happens to our market. So this is one big risk. The second big risk, all of you know, oil prices are moving up. And how does moving up of oil prices impact? It impacts by way of rupee depreciation. Every $1 of oil price increase takes away $800 million from our current account. That is the money we have to pay for import of oil. No wonder higher oil prices results into rupee depreciation. There is also fiscal deficit. If government bears the burden of oil prices, as opposition leaders are saying, please cut oil prices by 25 rupees. If oil prices are cut by 25 rupees, then who will pay for the oil import bill? The government, and that means fiscal deficit will go up. In US, interest rates are moving up, which puts pressure on Indian interest rates. And finally, we have seen a tariff war happening between India and China. So all these things put together has deteriorated our macro. The third thing which will happen is that, do we see repeat of something like 2013? And that's essentially coming because in 2013, if you remember, rupee had swung from 54 rupees to 68 rupees before settling back at 58 rupees. Today, we are seeing similar pattern where rupee has moved from 64 to 68. So will we see 2013 kind of volatility? That's the fear in the mind of investors. We believe
2018 is far better than 2013, and hence it is unlikely that we will see repetition of 2013. After that, we have to worry about election. We just witnessed Karnataka election. Thereafter, you have Chhattisgarh, Rajasthan, Madhya Pradesh, and Mizoram election. And finally, we'll have mother of all election, which is general election 2019. Why do we care about election? Because in the past, our experience with election is that it impacts market temporarily, but significantly. 2004 was the period where market thought Atal Bihari Vajpayee government is coming back to power on India Shining campaign. Uske piche piche market chal pada. On the result, the market realized that it is a coalition government supported by left front. Market corrected by more than 15% in a single day. So almost entire gain of 2004 disappeared in one single minute when market corrected post-result. This is the impact of election result. 2009, we learned from 2004. So instead of taking market up, we brought the market down because we were not sure what kind of government is coming. To our surprise, on the result day, we saw Manmohan Singh government coming back with higher number of seats. Market went up 20%. Almost entire year of return came in just one day before we could blink an eye. 2014 was third scenario. In September 2013, Narendra Modi was appointed as BJP's prime ministerial candidate. At that time, market expected BJP to win 180 seats, Sensex was 18,000. By the time results came out, BJP came with 283 seats, Sensex became 28,100. So 2014 was a period where Sensex divided by 100 was giving BJP's number of seats, or BJP's number of seat into 100 was giving Sensex. One of that thing was working. Now what will be 2019? Will it be like 2004 going up and then coming down? Will it be like 2009 going down first and then coming up? Or will it be like 2014 going up and going up thereafter? Or it will be something different, like going down first and then going further down? These are the four potential scenarios possible. And clearly, as I mentioned, you will make a lot of money or lose a lot of money in one single day post-election result. So which is the surefire way, surest way of managing this? There is only one surefire way, which is consulting your family astrologer. आप सभी के पास ज्योतिषी होगा जिसकी सलाह पे आप घर चलाते हैं फैमिली चलाते हैं सो प्लीज कंसल्ट हिम अगर वो कहता है स्टेबल गवर्नमेंट है तो इक्विटी में निवेश करिए अगर वो कहता है कोलिएशन गवर्नमेंट है तो इक्विटी में निवेश मत करिए मेरे हिसाब से इलेक्शन रिजल्ट के बाद 99% ऑफ पीपल विल हैव टू लेट गो देयर फैमिली एस्ट्रोलॉजर. What is an appropriate way of managing this volatility? If market is pricing in a coalition government, then it is likely to be down than what it is today. Your portfolio will be in losses. Your mood will be bad. But please take risk at this point of time. Please invest despite losses on your portfolio. Please take phone call of FIFA advisor. Because in case market is right and we indeed get a coalition government, market or 2-3% jyada girega. But agar galti se market galat ho gaya and you end up getting a stable government, market 20-30% upar aa jayega. So try to play contra. If market is pricing in coalition government, take risk, invest money, you could end up getting a stable government and 20-30% return. On the other hand, if market is rising
market has priced a stable government, your portfolios will be good, you will be tempted to put money, take some profit out, because in case you are right, markets will go up another 4-5% and you will re-enter. But God forbid, if you end up getting coalition government, then you will save 15-20-30% of your portfolio. So if you don't have a good family astrologer, then please follow the contra approach. Either way, you should be able to take benefit of volatility rather than letting go the opportunity. Apart from this, three challenges of oil price, election, and some of the macro, there are a couple of market-related challenges. The one big challenge is that as equity markets have gone up, more and more companies are issuing paper. And aap sabhi ko malum hai, jab market mein supply hota hai, to price ke upar kya impact aata hai? FY18 aur FY19 mein total issuance of paper by various companies through IPOs and otherwise is roughly about 2 lakh crore each year, which is more than what was issued in previous 5-6 years. So markets ran up in 16-17 because there was no supply or limited supply, but now it is facing the wall of supply. This will keep prices under check. Second thing, corporate India's profitability has come down over last decade or so. In 2008, corporate India's profitability as a percent of GDP was 7.1%. Today it is barely around 3%. Why has corporate India started making lower profits? There are lots of factors, like their capacity utilization has fallen, their costs have increased, they are facing competition from Chinese dumping. But one big reason is that we have very high interest rates. Today, Indian interest rates are about 3% in real sense. There are very few countries where nominal interest rates are 3%. How does this combination of interest rate, currency, and policy impact businessmen? Let me give you a small example. Mera ek relative hai, jo Bombay ke SIPS mein gold jewelry manufacture karta tha. Pehla jatka usse laga jab Bharat ne gold ki import ke upar 10% duty lagayi. Jitne bhi jeweler the Bharat mein, jo yahan pe jewelry banate the, wo jab bhi gold import karte the, unhe 10% duty bharni padi. But usi samay pe Bharat ne ek free trade agreement kiya tha Thailand ke saath, jiske tahat agar aap gold jewelry import karo, to aapko koi duty bharni nahi padti thi. So mera cousin वैसे ही थाई manufacturer से 10% नीचे आ गया. कुछ दिनों बाद उसे पता चला कि थाईलैंड के ज्वेलरी manufacturer 4% ब्याज देते हैं और उसे बंबई में 12-16% ब्याज देना पड़ता था. So एक साल के अंदर उसे और 10% का झटका लग गया, because ब्याज की दरें भारत में महंगी थी. थोड़े समय के बाद पता चला कि थाई बात रूपी के सामने डिप्रिशिएट हो गया 5% के आसपास. सो 12-18 महीनों के अंदर उसे 10% झटका लगा इंपोर्ट ड्यूटी का, 10% झटका लगा इंटरेस्ट का, 5% झटका लगा करेंसी का. 25% झटका खाने के बाद उसने क्या किया होगा, यहाँ पे अपनी कंपनी बंद की, जो मशीनरी काम के लायक थी उसे थाईलैंड शिफ्ट कर दिया, अब वो थाईलैंड में सेटल होके ज्वेलरी बना रहा है. हमने ये इंटरेस्ट रेट, करेंसी और पॉलिसी तीनों के डेडली कॉम्बिनेशन से अपने ज्वेलरी बिजनेस को थाईलैंड एक्सपोर्ट कर दिया. दिस इज हाउ इंटरेस्ट रेट हर्ट्स आर बिजनेसेस. नाउ व्हाई आर वी फॉलोइंग हाई इंटरेस्ट रेट पॉलिसी? देर आर वेरियस थिंग्स. One probably can be explained in a lighter vein. Intoxication is defined as
whiskey plus water, gin plus water, rum plus water. So mathematically, when you drink water, you will get intoxicated. Kabhi pani nahi pina, nahi to nasha ho jayega. And ye mathematically proven hai. So aisa hi koi equation sayad hum log follow kar rahe hai ki mehengai ke dar ko agar niche rakhna hai, to oil prices niche hoti hai, but byaj ke dar jyada hote hai, to mehengai ka dar kam hota hai. Capacity utilization kam ho, surplus capacity jyada ho, aur byaj ke dar unche ho, to mehengai ka dar kam hota hai. Growth ki fati padi ho, aur byaj ke dar upar ho, to mehengai ka dar kam hota hai. तो इक्वेशन बनता है कि जब तक हम ब्याज के दर ऊपर रखेंगे महंगाई का दर कम रहेगा. ये इक्वेशन कितना सही है कितना गलत है क्या पता, बट ये ब्याज के दर ऊपर रख के मेरे कजिन ब्रदर्स को तो बंबई से थाईलैंड जाना पड़ रहा है ज्वेलरी बनाने के लिए. आप में से कितने लोग बिलीव करते हैं कि ये इक्वेशन सही है? 2.18% इज हायर देन 5.5 and 5.7% is higher than 7.6. Kisi ko lagta hai ye sach hai? Ek bhi banda nahi hai. Hum bhi wahi school mein padhe jahan pe aap padhe the aur humko bhi yahi mathematics sikhaya gaya tha. Unfortunately, jab hum market mein aaye tab pata chala ki ye equation sahi tha aur humne jo school mein padha wo galat tha. स्कूल में पढ़ाया था कि जब महंगाई के दर कम होते हैं तब ब्याज के दरों में कटौती होती है, जब ग्रोथ कमजोर होता है तब ब्याज के दरों में कटौती होती है. बट रियल लाइफ में देखा कि जब महंगाई का दर 2.18% था तो ब्याज के दरों में कटौती नहीं हुई, और जब महंगाई का दर 5.5% था 5.5 तब ब्याज के दर में कटौती हुई. जब ग्रोथ 5.7 था तब ब्याज के दर में कटौती नहीं हुई, बट जब ग्रोथ 7.5 था तब ब्याज के दर में कटौती हुई. सो कुछ हमारा हाल ऐसा हो रहा है कि आरबीआई अनिल कुंबले की तरह गुगली बॉलिंग कर रही है, हम उसको समझ नहीं पा रहे हैं और हमारी विकेट जा रही है. क्यों आरबीआई ऐसा कर रही है? एक, महंगाई का दर काबू में हो गया है. फ्रॉम डबल डिजिट इन्फ्लेशन आज इन्फ्लेशन मिड सिंगल डिजिट में आ गया है, बट फिर भी लोगों की इन्फ्लेशनरी एक्सपेक्टेशन है वो कम नहीं हुई है. आज भी बिजनेस में अगर किसी को सैलरी रेस चाहिए तो उसे 7% 10% चाहिए, वो 3 या 4% से खुश नहीं है जो महंगाई का दर है. सो जब तक ये इन्फ्लेशनरी एक्सपेक्टेशन नीचे नहीं आती तब तक आरबीआई को गुगली बॉलिंग करनी पड़ेगी, और तब तक हमें ब्याज के दरों में थोड़ी हायरनेस या थोड़े ऊंचे ब्याज के दर सहन करने पड़ेंगे. नाउ दिस आर ऑल द शॉर्ट टर्म प्रॉब्लम्स विच आर लाइक पॉइजन कमिंग आउट ऑफ समुद्र मंथन. ऑयल ऊपर है, ब्याज के दर ऊपर है, पॉलिटिकल सिचुएशन इलेक्शन के तहत अनसर्टेन होगी, ये सारी चीज़ें इक्विटी मार्केट को दबाती रहेगी. बट अल्टीमेटली हमने देखा है कि अगर इकोनॉमी अच्छा करेगी तो अपने आप मार्केट अच्छा करेगा. पैसों की बल पे, मोमेंटम पे लोगों को उल्लू बना के आप स्टॉक मार्केट को 6 महीना 12 महीना चला लोगे, बट फाइनली फंडामेंटल्स प्रिवेल करते हैं. कोई हर्षद भाई, कोई केतन भाई स्टॉक को परमानेंटली ऊपर नहीं रख सकता. फाइनली हर स्टॉक अपने फंडामेंटल के पास आ जाता है. सो ये बहुत ज़रूरी है कि हम फंडामेंटल्स क्या है उसको देखें. आप में से कितने लोग बिलीव करते हैं कि पिछले 4 सालों में भारत के इकोनॉमिक फंडामेंटल्स अच्छे हुए हैं? बहुत कम लोग बिलीव करते हैं, विच इज़ फाइन, बिकॉज ये प्रेजेंटेशन के बाद मेरा दावा है कि आप लोग सब अग्री कर जाएंगे कि भारतीय इकोनॉमी अच्छा कर रही है. पॉइंट नंबर 1, 2014 में हम विश्व की 10th लार्जेस्ट इकोनॉमी थे इन यूएस डॉलर टर्म्स. 4 साल के बाद 2018 में
हम विश्व की फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी बन गए हैं. सिर्फ 4 साल में हमने ब्राज़ील, रशिया, कनाडा, फ्रांस और यूनाइटेड किंगडम को पीछे छोड़ दिया है. अब इस ऑडियंस में कोई इंग्लिश मैन है तो ऑब्वियसली उसे बहुत शर्म होगी कि भारत हमसे आगे बढ़ गया. बट अगर हम भारतीय हैं तो ये गर्व की बात है कि 4 साल में हमने 5 कंट्रीज़ को पीछे छोड़ दिया. ऐसा ग्रोथ आज तक हमने कभी नहीं देखा है. In 200 years, this is the first time we have overtaken United Kingdom as a country in terms of GDP. This is the growth rate of last 4 years. But why are we not feeling it? Because we go by headline, we don't go by what is behind the headline. अपने 2017 में ये टाइप की हेडलाइन बहुत पड़ी होगी कि उत्तर प्रदेश में गोरखपुर जिले में बहुत सारे बच्चे मर रहे थे. जब आप ये पढ़ते हैं तो आपको बहुत बुरा लगता है. बट सच्चाई क्या थी? हम लोग विकिपीडिया के पेज के ऊपर गए, वहाँ पे देखा क्या ट्रेंड था, तो पता चला कि 2014 में प्रतिदिन 16 बच्चे मर रहे थे, 2015 में 19 बच्चे हो गए और 2016 में 17 बच्चे हो गए. बट वो चीज़ें मीडिया ने हमें कभी बताई नहीं, तो हमें पता ही नहीं चला. और 2017 में रोज हेडलाइन बन के आने लगी तो हमें वो बुरा लगने लगा. बट द रियलिटी इज़ दैट कि रोज के जो 16, 17, 19 बच्चे मरते थे वो कम हो के 2017 में सिर्फ 5 बच्चे रह गए. 5 बच्चों की मृत्यु हो वो भी बुरी बात है, बट शुड वी बी हैप्पी कि 16 के 5 हुए, या शुड वी बी अनहैप्पी कि अभी 5 रह गए हैं, 0 नहीं हुआ. सो समवेयर हेडलाइन और ट्रूथ के बीच में जो अंतर है उसको आपको पकड़ना पड़ेगा. आप में से कितने लोग ने अवेंजर्स इन्फिनिटी वॉर्स मूवी देखी है? अगेन बहुत कम लोगों ने. उसके बावजूद इस मूवी ने 200 करोड़ का धंधा किया है. पुणे में इंग्लिश स्पीकिंग लोग ज़्यादा होते हैं एंड इस ऑडियंस में बहुत कम लोगों ने अवेंजर्स इन्फिनिटी वॉर देखी है, और उसके बावजूद इसने 200 करोड़ का धंधा किया है. ऑब्वियसली लोगों की कंडीशन अच्छी होगी तब जाके अवेंजर्स इन्फिनिटी वॉर्स देखते होंगे. आप में से कितने लोगों ने बागी 2 मूवी देखी है? बहुत कम लोगों ने. आप में से कितने लोगों ने बाहुबली 2 मूवी नहीं देखी है? पहले काम घर पे जाके बाहुबली 2 को देख लेना, ये इस प्रेजेंटेशन से बहुत ही एंटरटेनिंग है. द रियलिटी इज दैट कि बाकी 2 मूवी जिसे इस ऑडियंस में बहुत कम ने देखा है उसका धंधा बाहुबली 2 से ज़्यादा था, बिकॉज वो गुड फ्राइडे वाले वीकेंड पे आई. 4 दिन की छुट्टी थी, लोगों के पास कोई चॉइस नहीं था, जाके टीवी देखना, जाके मूवी देखना पड़ा और जाके होटल में खाना पड़ा. एंड आई कैन अश्योर यू इस ऑडियंस में बहुत लोगों ने बागी 2 देखी है, सिर्फ उनको मालूम नहीं कि उन्होंने वो मूवी देखी है. लोग मूवी देखने तब जाते हैं जब उनको एंटरटेनमेंट चाहिए. एंड लुक एट हाउ मूवी कलेक्शंस हैव मूव्ड इन फर्स्ट क्वार्टर ऑफ एवरी कैलेंडर ईयर. 2015 में हिंदी मूवीज़ की कलेक्शन थी 428 करोड़. सिर्फ 4 साल में वो बढ़ के 2.5 times 1100 करोड़ को क्रॉस कर गई. सो कौन कहता है कि अर्बन कंजम्पशन ठीक नहीं है? नहीं तो ये 2.5 times ग्रोथ कहाँ से आता? आप में से बहुतेक लोग मैकडोनाल्ड्स के बर्गर खाते होंगे, डोमिनोज के पिज्ज़ा खाते होंगे. ये सारे रेस्टोरेंट में मार्च क्वार्टर में सेम स्टोर सेल्स ग्रोथ 25% हुआ. सो पिछले एक साल उन्होंने 100 पिज्ज़ा बेचे तो आज की तारीख में 125 पिज्ज़ा बेचे. पिछले साल अगर 100 फ्रेंच फ्राइज बेची तो आज के साल 125 फ्रेंच फ्राइज बेची, वही स्टोर में से, नए स्टोर्स खोल के नहीं, उसी स्टोर में से. अगर लोग बर्गर और पिज्ज़ा खा रहे हैं तो कहीं तो अर्बन कंजम्पशन ठीक होगा. बलिनो
जो गाड़ी हम जापान एक्सपोर्ट करते हैं आज की तारीख में 4 महीने की वेटिंग पीरियड है। अगर गाड़ी खरीदने के लिए लोग 4 महीना रुक रहे हैं तो कहीं तो मतलब डिमांड ज़्यादा है, कहीं तो किसी का भला हो रहा है। फिर भले वो आदमी ट्वीट करता है 90 लाख की गाड़ी लेके 1.5 करोड़ की गाड़ी लेके कि पेट्रोल लेने के लिए मुझे लोन चाहिए, तो इस ट्वीट को आप इग्नोर करिए। 1.5 करोड़ की गाड़ी लेने वाला अगर कहता है मुझे 90 रुपये का 80 रुपये का पेट्रोल लेने के लिए लोन चाहिए तो उसमें वो सही नहीं बोल रहा है, वो पक्का है। दिस इज हाउ एविएशन इज मूविंग इन इंडिया। 2014 में हमारे पास कुल मिला के एज ए कंट्री 371 एयरक्राफ्ट थे। 14 से 19 के 5 साल में हम कुल मिला के 252 एयरक्राफ्ट ऐड करेंगे और यही 5 साल में हमने 800 एयरक्राफ्ट का ऑर्डर दिया है। ये 5 साल में हमने पिछले 67 सालों में जितने एयरक्राफ्ट खरीदे उसके 68% सिर्फ 5 सालों में ऐड किए हैं। उस वजह से हमारी एयर ट्रैफिक ग्रोथ बढ़ चुकी है। ये पहला साल है जब भारत में नंबर ऑफ पीपल ट्रैवलिंग बाय एयरक्राफ्ट विल बी मोर देन नंबर ऑफ पीपल ट्रैवलिंग बाय एसी ट्रेन। लेट दैट सिंक इन टू यू। नंबर ऑफ पीपल ट्रैवलिंग बाय एयरक्राफ्ट इज मोर देन नंबर ऑफ पीपल ट्रैवलिंग बाय एसी ट्रेन। अगर ये अच्छे दिन नहीं है तो आपके अच्छे दिन आने की संभावना बहुत कम है। Because we are now growing at this pace, New Delhi's Indira Gandhi International Airport has become 16th busiest airport in the world. It has overtaken New York's John F. Kennedy International Airport. America mein kul mila ke 22,000 plane hai. Bharat mein kul mila ke 600 se kam plane hai. उस 600 प्लेन से हमने न्यू दिल्ली के इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट को न्यूयॉर्क के जॉन एफ कैनेडी इंटरनेशनल एयरपोर्ट से आगे कर दिया। जो ऑप्टिमिस्ट इंडियन है वो कहता है कि ये तो गर्व की बात है, जो निराशावादी इंडियन है वो कहता है खाक अच्छा किया, अब नवी दिल्ली का एयरपोर्ट रेलवे स्टेशन जैसा लगता है। दिस इज इन होटल रूम्स। 2014 तक पूरे भारत में कुल मिला के 97,400 स्टार होटल रूम्स थे। पिछले 3 सालों में FY14 से FY17 के बीच में हमने कुल मिला के 27,960 रूम्स ऐड किए। 67 सालों में जितने होटल रूम्स हमने बनाए उसके ऑलमोस्ट 28% हमने सिर्फ 3 साल में बना दिए। मोर इम्पोर्टेंटली, पूरे विश्व में जितने होटल रूम ऐड हुए थे उसके 22% स्टार होटल रूम सिर्फ भारत में ऐड हुए। अब जो ऑप्टिमिस्टिक इंडियन है वो खुश होता है कि दुनिया में जितना बना उसका 22% भारत में बना, अच्छा काम कर रहे हैं। जो निराशावादी भारतीय बोलता है खाक अच्छा किया, बाकी सब ने तो अपने होटल रूम पहले से बना के रखे, अब भारत ही बनाएगा ना, और किसी को तो बनाने की ज़रूरत नहीं है। जिस तरह से हम होटल रूम्स ऐड कर रहे हैं वो अच्छा है, बट अगर हमें चाइना के लेवल पे पहुंचना है तो हमें ये स्पीड ऑलमोस्ट 22 साल तक मेंटेन करके रखनी पड़ेगी। जो हमने 3 साल में किया वही स्पीड 22 साल तक मेंटेन करके रखेंगे तब जाके हमारे होटल रूम 22 साल के बाद आज के चाइना के लेवल पे पहुंचेंगे। पूरे शांघाई के शहर में जितने होटल रूम्स हैं उतने पूरे भारत में नहीं हैं। नाउ यू रियलाइज कि 5 साल में भारत को बदलना कितना मुश्किल है। थोड़ा धीरे से बट चमकेगा। हमने एयरक्राफ्ट बढ़ाए, हमने होटल रूम्स बढ़ाए, उसका फायदा क्या? इमीडिएटली देखिए टूरिज्म के ऊपर क्या इम्पैक्ट होती है। 2014 में
76 लाख टूरिस्ट आए थे, आज 1 करोड़ टूरिस्ट आए। 2014 में 20 बिलियन डॉलर की इनकम होती थी, आज 27 बिलियन डॉलर की इनकम हो गई। पहली बार भारत के इतिहास में हमें 1 करोड़ से ज़्यादा टूरिस्ट आके 27 बिलियन डॉलर का खर्चा करके गए हैं, एंड वो भी ऐसी कंट्री में जहाँ पे भारतीय लोग खुद दुबई, सिंगापुर, थाईलैंड जाना पसंद करते हैं, ना कि जयपुर जाए या दिल्ली जाए या इंडिया में घूमें। एक फितरत हम सबके मन में होती है हमेशा, अगर इंडिया में कोई चीज़ अच्छी दिख जाए तो मन में पहला विचार क्या आता है, सालू इंडिया जेवू तो लागतुं ज नथी, इट डजंट लुक लाइक इंडिया, एम आई टेलिंग द ट्रूथ। सो ऐसी कंट्री में अगर 1 करोड़ विदेशी आ जाए और 27 बिलियन डॉलर खर्चा करे तो क्या वो अच्छे दिन नहीं है? देर इज ऑल्सो फियर अबाउट रूरल इंडिया कि वहां पे डिस्ट्रेस है, फार्मर्स सुसाइड हो रहे हैं। अगेन हेडलाइन के पीछे जाने की कोशिश करें तो हिंदुस्तान लीवर कुछ हद तक रूरल इंडिया की एक पल्स है। दिसंबर 2017 में जो रिजल्ट आया 26% प्रॉफिट ग्रोथ, मार्च 18 में रिजल्ट आया 16% प्रॉफिट ग्रोथ। अगर हिंदुस्तान लीवर अच्छा कर रहा है तो ये कहना वाजिब होगा कि हिंदुस्तान भी अच्छा कर रहा है, बिकॉज हिंदुस्तान लीवर भारत की पल्स है। दूसरा देखिए ट्रैक्टर सेल्स। इस ऑडियंस में किसी ने लास्ट ईयर में ट्रैक्टर खरीदा है, ऑफिस जाने के लिए ट्रैक्टर यूज़ कर रहा है? एक भी नहीं है। फिर भी भारत में ट्रैक्टर सेल्स इज ऑल टाइम हाई। महिंद्रा एंड महिंद्रा, एस्कॉर्ट, स्टाफे, ये तो सबको मालूम है, बट मैं एक कंपनी की बात करता हूँ, सोनालिका ट्रैक्टर्स लिमिटेड करके, वो दिल्ली में एक अनलिस्टेड कंपनी है। पिछले साल उन्होंने 1 लाख ट्रैक्टर्स बेचे एंड मार्च महीने में उनके ट्रैक्टर सेल्स 12,000 हुए, विच इज़ अप 80% ईयर ऑन ईयर। अगर फार्मर और रूरल डिस्ट्रेस में है तो इतने ट्रैक्टर्स कौन खरीद रहा है? आपने एस्कॉर्ट्स का मार्च क्वार्टर का रिजल्ट देखा होगा, प्रॉफिट वॉज अप 10 times, 10% नहीं 10 times, दैट्स 1000%। अगर ये सारे लोग ट्रैक्टर बेच के मुनाफा कर रहे हैं तो कहीं तो रूरल इकोनॉमी ठीक कर रही होगी। अगर हम माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस को देखें जो रूरल इंडिया में लेंडिंग करते हैं, पिछले कई महीनों से उनकी रिकवरी रेट इम्प्रूव हो रही है। अगेन लोगों के पास पैसा आएगा तो अपना कर्जा चुकाएंगे। तो ये सारी चीज़ें कंबाइन करके देखें तो रूरल इंडिया भी ठीक ठाक करता हुआ ही दिखाई दे रहा है। GST ने काफ़ी लोगों को परेशान किया। GST के पहले भारत अफ्रीका में था। हम लोग को स्कूल और कॉलेज में पढ़ाया था कि भारत एशिया में है, बट रियल लाइफ ने समझा दिया कि भारत एशिया में नहीं, अफ्रीका में है। हमारा जो टैक्स टू GDP रेशो है, हम लोग जो ईमानदारी से टैक्स भर रहे हैं, वो अफ्रीकन देशों के कंपेरेबल था। अ कंट्री लाइक रुआंडा हैड अ बेटर टैक्स कंप्लायंस देन इंडिया। GST की वजह से हम अफ्रीका की संगत छोड़ के एशिया में आ रहे हैं, अब तक पहुँचे नहीं हैं, ईवे बिल के इंट्रोडक्शन के बाद शायद पहुंच जाएंगे। GST ने काफ़ी लोगों को हैरान किया, बट GST का बेनिफिट क्या हुआ? बहुत सारे बेनिफिट आपको पता है, मैं सिर्फ एक नंबर दिखाता हूँ। पहले दिल्ली से चेन्नई के बीच का डिस्टेंस एक ट्रक 6.5 दिन में पूरा करता था, आज वही डिस्टेंस तकरीबन 5 दिन में पूरा होता है। आपकी फ्यूल कॉस्ट कम हो गई, ट्रांसपोर्ट का भाड़ा कम हो गया, आपकी वर्किंग कैपिटल कम हो गई, आप कॉम्पिटिटिव हो गए। अगर इसी तरह से हम कॉम्पिटिटिवनेस बढ़ाते रहे तो किसी दिन चाइना के सामने टक्कर लेने खड़े हो जाएंगे। सो GST इज मेकिंग अस मोर इफिशियंट। जनरली किसी इकोनॉमी की पल्स रेट को देखना है तो कमर्शियल व्हीकल्स के भाड़े को या कमर्शियल व्हीकल्स के ग्रोथ को देखना चाहिए। एंड ये देखिए टाटा मोटर्स का ग्रोथ रेट, मीडियम एंड हैवी कमर्शियल व्हीकल्स में दिसंबर महीने में उनकी ग्रोथ थी 83%, लाइट कमर्शियल व्हीकल 78%, स्मॉल कमर्शियल व्हीकल 60%। एंड ये ग्रोथ आ रही है उत्तर प्रदेश से,
जिसे बीमारू स्टेट कहा जाता था, बिहार, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, दिस वर डब्ड बीमारू स्टेट, और वहाँ से आज इतनी कमर्शियल व्हीकल्स की डिमांड आ रही है कि टाटा मोटर्स जैसी कंपनी का ग्रोथ रेट 80%, 70%, 60% हो रहा है। जब लोग कमर्शियल व्हीकल्स इस मात्रा में खरीद रहे हैं तो डेफिनेटली उनको फ्यूचर अच्छा लग रहा है, उनको लग रहा है कि अच्छे दिन आ गए हैं या अच्छे दिन आ रहे हैं। सी फूड एक्सपोर्ट्स के देखिए, FY 96 से FY 14 के 19 सालों में हमने कुल मिला के 1,74,000 करोड़ का सी फूड इंक्रीमेंटली एक्सपोर्ट किया था। पिछले 3 सालों में FY 15 से FY 17 हमने 1,01,000 करोड़ का इंक्रीमेंटल सी फूड एक्सपोर्ट किया। ऑब्वियसली इससे जो लोग सी फूड बिजनेस के ऊपर डिपेंडेंट है उनकी ग्रोथ रेट अच्छी हो गई है। रोड कंस्ट्रक्शन में अगर आप देखें तो हमारे महाराष्ट्र के मिनिस्टर हैं नितिन गडकरी जी, और किस तेजी से काम कर रहे हैं। 2014 से पहले पूरे भारत में 91,000 किलोमीटर्स के हाईवे बने थे। 2015 से 2019 के 5 सालों में तकरीबन 27,100 किलोमीटर हाईवे बनेंगे, और मोर इम्पॉर्टेंटली 34,800 किलोमीटर हाईवे का ऑर्डर दिया जाएगा। जिस तेज़ी से हम हाईवेज बना रहे हैं ऑब्वियसली उससे इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा होगा, और जैसे जैसे इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ेगा हमारी इंडस्ट्री की कॉम्पिटिटिवनेस बढ़ेगी, कॉम्पिटिटिवनेस बढ़ेगी तो ग्रोथ बढ़ेगा। रेलवे में देखिए, FY 17 से FY 14 के 44 सालों में कुल मिला के 8,854 किलोमीटर्स की रेलवे लाइन बनी, और 15 से 19 के 5 सालों में 3,481 किलोमीटर की रेलवे लाइन बनी, मोर देन 33% ऑफ व्हाट वी बिल्ड इन 44 इयर्स। विद दिस रेलवे लाइन ऑब्वियसली यू कैन मूव गुड्स एट अ फास्टर पेस। लॉन्ग बैक वी हैड हर्ड दिस स्टोरी, सही है गलत है भगवान को मालूम, बट महाराष्ट्र में एक जगह है नागपुर, उसके संतरे बहुत अच्छे आते हैं। एक मल्टीनेशनल कंपनी को लगा कि अगर नागपुर के संतरे इतने अच्छे हैं तो क्यों नहीं हम वहाँ से संतरे का जूस निकाल के उसको एक्सपोर्ट करें। उन्होंने एक पायलट प्रोजेक्ट लगाने की कोशिश की जहाँ पर नागपुर में संतरे का जूस निकाल के उसे मुंबई पोर्ट पे लाके एक्सपोर्ट करते थे। ये कहानी है, सच्ची झूठी मुझे नहीं मालूम, मैंने किसी और से सुनी थी। उनको नागपुर से संतरे को जूस को ट्रांसपोर्ट करके नागपुर से बम्बई लाने में कुछ 7 दिन लग गए, एंड जूस बिगड़ जाता है तो रेफ्रिजरेटेड कंटेनर में लाना ज़रूरी था। 7 दिन की ट्रांसपोर्ट कॉस्ट बहुत महंगी हो गई, और मोर इम्पॉर्टेंटली रास्ते में कई बार उनको रोका गया टू चेक कि ये जूस लेके जा रहे हैं या कुछ और लेके जा रहे हैं। जितनी बार उन्होंने पायलट प्रोजेक्ट लिया 90% ऑफ द टाइम जो जूस नागपुर से निकला वो बम्बई पहुँचते पहुँचते ख़राब हो गया। फाइनली दे वेंट एंड सेट अप दिस प्लांट समवेयर एल्स। जब आप नागपुर के संतरे को जूस बना के उसे ट्रॉपिकाना की ब्रांड दे दो, किसान की इनकम बढ़ती है। बट अगर आपका रोड नेटवर्क ख़राब है, आपकी पॉलिसी मेकिंग ख़राब है, जो ट्रक को बीच में रास्ते में रोक के चेक करते रहते हैं, तो आपके संतरे बिगड़ जाएंगे, कभी जूस में कन्वर्ट नहीं होंगे और किसान की इनकम कभी बढ़ नहीं पाएगी। दैट इज़ वेयर बिल्डिंग रोड, बिल्डिंग रेलवे, इम्प्रूविंग ईज ऑफ डूइंग बिजनेस इज सो क्रिटिकल। कि नागपुर का संतरा ट्रॉपिकाना बन के बिके तो 1 रुपये का संतरा शायद 50 रुपये में बिकेगा। आज हम ऑयल प्राइस से त्राहिमाम है, ऑयल प्राइस ऊपर, भारत का सितारा गर्दिश में। पिछले 70 सालों में हमने क्या किया कि हमारी डिपेंडेंस ऑयल के ऊपर कम हो, बहुत कम। अब देखिए क्या हो रहा है, हमारे पास सोलर एनर्जी अबंडेंट है, ऑलमोस्ट सारे भारत में 365 दिन आपको सोलर एनर्जी मिलती है। 2014 तक टोटल सोलर पावर भारत में 2635 मेगावाट था। पिछले 4 सालों में टोटल सोलर कैपेसिटी 8 टाइम बढ़ के 21,000 मेगावाट से ज़्यादा हो गई।
2018 में पिछले 67 सालों में हमने जितनी सोलर पावर कैपेसिटी खड़ी की थी उससे 3 गुना ज़्यादा कैपेसिटी सिर्फ 1 साल में खड़ी कर दी। अगर हम इसी पेस से सोलर कैपेसिटी ऐड करते रहें तो किसी न किसी दिन सऊदी अरेबिया, ईरान, रशिया ये सोचेगा कि विश्व का तीसरा सबसे बड़ा ऑयल इम्पोर्टर अगर सोलर कैपेसिटी क्रिएट कर लेगा तो हमारे ऑयल को कौन खरीदेगा। जो ऑयल आज वो ज़मीन में रख रहे हैं, अपनी प्रोडक्शन काट रहे हैं और इसलिए $80 का भाव दिखा रहे हैं, वो हो सकता है कि उसी ऑयल को तेज़ी से निकालना चालू करे, बिकॉज 20 साल के बाद जब भारत ऑयल की इम्पोर्ट नहीं करेगा तो उस ऑयल की वैल्यू शायद $10 भी नहीं रहेगी। अगर ये मैसेज हम ऑयल प्रोड्यूसिंग नेशन को आज दे सकते हैं तो अपने आप ऑयल प्राइस नीचे आ जाएगी और वो पूरी साइकिल रुपी डिप्रिसिएशन की, फिस्कल डेफिसिट बढ़ने की, महंगाई के दर बढ़ने की, इकोनॉमिक ग्रोथ कम होने की हम रिवर्स कर देंगे। ये मैसेज हमें देना ज़रूरी है और उसके लिए ये टाइप का काम इसी स्पीड से चालू रखना ज़रूरी है। अवेलेबिलिटी ऑफ पावर देखें, पावर बेसिक नेसेसिटी है। 2012-13 में 8.7% पावर डेफिसिट थी, आज गिरती गिरती वो 0.7% हो गई है। ऐसा नहीं है कि आज भारत में पावर कट नहीं है, बहुत जगह पे पावर कट है, बट उसके लिए एक और चीज़ भी रिस्पॉन्सिबल है। दुनिया में TND लॉसेस को ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन लॉस कहते हैं, भारत में TND लॉसेस को थेफ्ट एंड डिकॉइटी लॉस कहते हैं। हमारे यहाँ पे आज भी लंगर डालने की प्रथा चालू है, बिजली का बिल भरने में बहुत लोगों को कठिनाई महसूस होती है। ऐसा नहीं है कि उनके पास पैसा नहीं है, बट फिर स्टेटस सिंबल ख़त्म हो जाएगा, मैं बिजली का बिल भरूँ तो मेरा स्टेटस क्या रहेगा। सो पावर अवेलेबिलिटी बढ़ चुकी है, बट ऑब्वियसली इफ पीपल पे देयर पावर बिल देन वन कैन इन्वेस्ट इन टू पावर सेक्टर। ये सारी चीज़ों को अगर हम कंबाइन करके देख लें तो GST कलेक्शन इज बैरोमीटर ऑफ हाउ इंडिया इज डूइंग। अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, ये सारे महीनों में GST कलेक्शन एवरेज रहा, अपनी एक्सपेक्टेशन से नीचे रहा। फरवरी में पहली आशा की किरण देखी जब GST कलेक्शन 89,000 करोड़ को क्रॉस हुआ। मार्च में कन्फर्मेशन मिला जब वो क्रॉस होके 1,03,000 करोड़ हुआ। अब 1 अप्रैल से ई-वे बिल इंट्रोड्यूस किया गया है, जो GST में लीकेज थी, जो कुछ खामियां थी उसको पूरा कर दिया गया है। अब उम्मीद है कि GST कलेक्शन 1,05,000 से 1,10,000 करोड़ ओवर नेक्स्ट कपल ऑफ मंथ्स हो जाएगा। सो GST कलेक्शन कहता है कि भारतीय इकोनॉमी अब अच्छा कर रही है, और अगर यही कलेक्शन का ग्रोथ मेंटेन रहा देन वी विल बी रीजनेबली कॉन्फिडेंट कि इकोनॉमी इज डूइंग वेल। एक और प्रॉब्लम भारत को सताया जा रहा था, पब्लिक सेक्टर बैंक्स में NPS बहुत बढ़ गए थे। एंड आप सभी को मालूम है कि हमारा डेट या बोरोइंग के ऊपर का कल्चर कैसा है। बहुत सारे भारतीय फैमिली में अरेंज मैरिज होती है, जब अरेंज मैरिज करने जाते हैं तो पहले उसको पूछते हैं कि हॉरोस्कोप दिखा दो, और दूसरा पूछ लेते हैं आपने कितनी बार बैंकरप्सी डिक्लेयर की है। जितनी बार बैंकरप्सी डिक्लेयर की होगी घर खाता पीता होगा। तो ये हमारी फितरत थी उस टाइप के कंडीशन में, उस टाइप की फितरत में अब NPS सेटल हो रहे हैं। भूषण स्टील टाटा स्टील को चला गया है, बिनानी सीमेंट आइधर दालमिया को जाएगा या अल्ट्राटेक को जाएगा, इलेक्ट्रो स्टील शायद वेदांता को चला जाए, SR स्टील शायद आर्कलोर मित्तल को चला जाए, JP इंफ्रा सन फार्मा के प्रमोटर्स को चला जाएगा। सो कुल मिला के पहली बार हम देख रहे हैं कि प्रमोटर्स के हाथ से अपनी कंपनी छूटे जा रही है और वो पैसा रिकवर होके गवर्नमेंट के या बैंक्स के हाथों में आ रहा है। फाइनली ये सारी चीज़ों को देखें तो इक्विटी मार्केट में आज वैल्यूएशन डेफिनेटली थोड़ा महंगा है, ऑलमोस्ट 2008 के लेवल पे। एंड 2008 का हाल आपको मालूम है, 21,000 का सेंसेक्स गिरता गिरता 8,000 पे बॉटम हुआ था। तो
क्या ये कहना सही होगा कि इस बार भी वो टाइप की डाउनसाइड हो सकती है बिकॉज अपनी इक्विटी मार्केट उतनी महंगी है? मुझे नहीं लगता, पार्टली बिकॉज अब इकोनॉमी सुदृढ़ हुई है, पिछले 4 सालों में हमने समुद्र मंथन करके जो पॉइजन निकाला है वो काफ़ी हद तक एब्जॉर्ब हो चुका है, और आने वाले 4-5 सालों में उस समुद्र मंथन की पॉजिटिव चीज़ नेक्टर या अमृत हायर ग्रोथ रेट में, लोअर इन्फ्लेशन में, हायर एम्प्लॉयमेंट में धीरे धीरे दिखनी चालू हो जाएगी। जो लोगों को लगता है कि इंडियन मार्केट एक्सपेंसिव है वो इस चीज़ के ऊपर गौर करें। ये चीज़ क्या है बहुत कम लोग कह पाएंगे, ये एक मॉडर्न आर्ट है और किसी बंदे ने उसके लिए $110 मिलियन पे किया है। अगर ये चीज़ $110 मिलियन के वैल्यू की है तो भारतीय मार्केट कोई बंदा एक्सपेंसिव नहीं कह सकता है। हम लोग एक थंब रूल यूज़ करते हैं मार्केट कैप टू जीडीपी का। 2008 में मार्केट कैप टू जीडीपी 149% थी, आज तकरीबन 90% के आसपास है। न हम सस्ते हैं न हम महंगे हैं, हम फेयर वैल्यू के आसपास हैं, एंड विच इज़ वाई वन कैन लुक टू इन्वेस्ट इन इक्विटी मार्केट फॉर अ लॉन्ग टर्म ऑन अ न्यूट्रल असेट एलोकेशन बेसिस। आपकी जितनी ज़रूरत है, आपकी जितनी रिस्क प्रोफाइल है, उतना ही पैसा इक्विटी में लगाए। दिस इज़ नॉट द लेवल टू बी ओवरवेट, दिस इज़ नॉट द लेवल टू बी अंडरवेट। एक और चीज़ जो हमें कॉन्फिडेंस देता है कि अब की बार 2008 जैसी सिचुएशन रिपीट नहीं होगी कि सेंसेक्स 21,000 का 8,000 हो जाए। वो समय था जब हम गोरे के गुलाम थे, गोरा बेचता इंडियन मार्केट गिरता, गोरा खरीदता इंडियन मार्केट ऊपर जाता। आज आप लोगों ने म्यूचुअल फंड्स के ऊपर विश्वास किया है, पीफा जैसे एडवाइजर्स ने मिलके इक्विटी कल्ट को आप लोगों तक पहुंचाया है, एंड आज की तारीख में हम तकरीबन 2 करोड़ इन्वेस्टर से 6,500 करोड़ रुपए से ज़्यादा हर महीने SIP में रिसीव करते हैं। ये जो पैसा आता है वो हमें बल देता है गोरे के सामने खड़ा रहने का, और जब तक आप हमें सपोर्ट करेंगे तब तक हम गोरों के सामने खड़े रह पाएंगे, और उनकी एंट्री और एग्ज़िट हमारी मार्केट में पहले जितनी इम्पैक्ट नहीं कर पाएगा। इफ़ आई हैव टू समराइज, 2014, 2015, 2016, 2017 इंडियन क्रिकेट पिच थी, आप टेस्ट मैच भी T20 की तरह खेल सकते थे, रन बनाना बहुत आसान था, पैसा कमाना बहुत आसान था। 2018 और 2019 फर्स्ट हाफ साउथ अफ्रीकन क्रिकेट पिच है, यहाँ पे T20 भी टेस्ट मैच की तरह खेलनी पड़ेगी। विकेट बचा के रखो, पिच पे खड़े रहे तो कभी न कभी हाफ वॉली मिल जाएगी जिसको आप चौके छक्के के लिए मार सकोगे, बट हर बॉल पे चौका छक्का मारने की कोशिश की तो विकेट गिर जाएगी। दिस इज प्रोबेबली द बेस्ट डिपिक्शन ऑफ व्हाट यू आर गोइंग टू विटनेस फ्रॉम हियर टिल May 2019। ऐसा प्रेजेंटेशन सुन लेंगे तो लगेगा कि चलो इक्विटी में चढ़ जाते हैं, नीलेश भाई ने कितना अच्छा बेचा। जैसे आप रोलर कोस्टर में चढ़ बैठे और रोलर कोस्टर चालू हो गया, नानी याद आ जाएगी। अगर चढ़ते हुए रोलर कोस्टर में से निकलने की कोशिश की डर के मारे तो पक्के हाथ पर तुड़वाओगे, बट अगर भगवान का नाम लेके बैठे रहे आंख बंद करके, ऊपर नीचे जाता रहेगा बट बैठे रहे, तो जब रोलर कोस्टर की राइड एंड होगी आपको एंजॉयमेंट मिलेगा, आपको खुशी मिलेगी, और जब आप बाहर निकलेंगे और कोई पूछ लेगा कि रोलर कोस्टर राइड कैसी थी, आप जरूर कहेंगे बहुत अच्छी थी बेटा, चढ़ जा सूली पे, डर मत। सो जब भी आप 2018-19 की वॉलेटिलिटी को देखें तो एक पीफा एडवाइजर्स को फ़ोन कर लेना, नहीं तो ये पिक्चर देख लेना कि वॉलेटिलिटी तो ऐसी ही रहने वाली है। इफ़ आई हैव टू समराइज, कीप फेथ इन इंडिया ग्रोथ स्टोरी। ये समुद्र मंथन में बहुत सारा पॉइजन हमने एब्जॉर्ब कर लिया है, अब समय है अमृत निकलने का।
long-term India growth story looks incredible. Hum is waqt takriban $2.6 trillion economy hai. And yahan se aane wale 8, 10, 12, 15 saalon mein hum isko double kar denge. Sab log milke kaam karenge to jaldi hogi. Sab log milke kaam nahi karenge to thodi deri se hogi. But there sever $2.6 trillion economy double to ho jayegi. Which means aapne pichle 50-100 saalon mein jitna cheez dekhi hai, usse almost equal cheez next 8 se 12-15 saalon mein dekhenge. That is your opportunity. That is your advantage. This is the reason why you should be riding the roller coaster. Keep margin for event risk. Kabhi oil price hame rahu ban ke sataega, kabhi interest rate ya currency ketu ban ke sataenge, aur kabhi political equation koi naya grah ban ke hame sataega. Ye sari cheeze hoti rahegi. And agar ye cheez nahi rahi, to you can always trust Donald Trump to provide you an opportunity. Pichle ek ded saal se debt market bhi volatile raha hai. Equity market utna volatile nahi raha hai, but ab debt aur equity market dono mein aapko roller coaster ride muft mein milegi. Aaj FIIs maal bech rahe hain debt market mein, equity market mein, but hame lagta hai ki eventually they will also understand what is happening in India and they will come back to own India. Yahan se leke mai 19 tak aapki return expectations kam karna, FI 18 mein jo return banna wo FI 19 mein banna mushkil hai, but agar aap long term ke liye nivesh kare, is volatility ko manage kar sake, to definitely equity will be one of the best performing asset class. Quality will pay over a period of time. Bahut sare logo ne ऐसे कई small and mid-cap and micro and mini stocks में invest कर लिया है, जिसके बारे में मुझे तो नाम भी नहीं मालूम है. ये सारी चीजों के लिए barometer मेरे cousin भाई लोग हैं, वो जब भी रात को phone करे, निलेश भाई ये company माँ सूच है, then I know कि there is some trouble in that company. And in recent times they have been talking about all those companies जिसका नाम मैंने कभी सुना नहीं है. तो it shows कि ये सारे stock में थोड़ा pain अभी भी चलने वाला है. 36% of top 1,000 companies, so almost 360 companies plus, are down more than 30% from their 52-week high. Ye carnage thoda aur chalega because kahi logo ne lalach mein aise stocks le liye jiske liye unhe nahi lena chahiye tha. Kahi stocks logo ne ummeed mein le liye jo bahut jyada thi. But if you have invested in quality stocks, good governance companies, and Pune sahar mein aisi bahut sari companies hai, to definitely aapka paisa ban jayega. Asset allocation will save your day. Market stable government price karta hai, to thoda profit lene mein koi burai nahi hai. Aur market agar coalition government price karta hai, to thoda risk lene mein fayda rahega. Rural, agriculture, infrastructure, ये थीम में यहाँ से पैसा बनने की उम्मीद ज़्यादा है. कोई भी इलेक्शन बाउंड गवर्नमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर ध्यान देगी, स्लॉग ओवर्स की तरह बेटिंग करेगी कि 12 महीने में 15 महीने का 18 महीने का काम कर दे, ऑब्वियसली द सेक्टर विल बेनिफिट. 70% ऑफ इंडियन पॉपुलेशन स्टेज इन रूरल इंडिया. अगर आपको वोट चाहिए तो उस पॉपुलेशन को इलेक्शन के पहले ध्यान देना पड़ेगा, उनके लिए काम करना पड़ेगा, तो एक स्लॉग ओवर की तरह वहाँ पे भी बैटिंग होगी एंड 12 महीनों में 15-18 महीने का काम होगा. तो ये सेक्टर्स रूरल, इंफ्रा, एग्रीकल्चर, दे विल ऑल बेनिफिट. डेट मार्केट में इंटरेस्ट रेट की वॉलिटिलिटी बहुत ज़्यादा है, सो इस वजह से म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री ने क्रेडिट अपॉर्चुनिटी फंड लॉन्च किए हैं. वहाँ पे हम 2-3 साल के पेपर लेते हैं, कुछ लोन अगेंस्ट शेयर्स है, कुछ लोन अगेंस्ट प्रॉपर्टी है, कुछ एनबीएफसी फंडिंग है,
ये फंड में वॉलेटिलिटी कम है और रिटर्न ड्यूरेशन फंड के कूपन से ज़्यादा है, तो ये फंड को आप देख सकते हैं। ऑब्वियसली अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की एडवाइस लेके इन फंड में निवेश करना, ये सारी चीज़ों में रिस्क क्या है। ऑयल रिस्क नहीं है, हमने $100 का ऑयल भी मैनेज किया, $120 का ऑयल भी मैनेज किया है। पॉलिटिकल सिनेरियो रिस्क नहीं है, इससे पहले भी हमने कोलिएशन गवर्नमेंट देखी थी, इंदर कुमार गुजराल गवर्नमेंट, देवेगौड़ा गवर्नमेंट, इवन मनमोहन सिंह गवर्नमेंट वॉज कोलिएशन गवर्नमेंट एंड नरसिम्हा राव गवर्नमेंट वॉज ऑल्सो कोलिएशन गवर्नमेंट, इवन करंट नरेंद्र मोदी गवर्नमेंट ऑल्सो इज अ कोलिएशन गवर्नमेंट। इंटरेस्ट रेट ऊपर नीचे हो जाए उससे भी कोई बहुत बड़ा फर्क नहीं पड़ता। हमने गवर्नमेंट सिक्योरिटीज पर 14% का ब्याज भी देखा है और 5% का ब्याज भी देखा है। तो ये सारे फैक्टर शॉर्ट टर्म इम्पैक्ट कर सकते हैं, राहु काल होगा, केतु काल होगा, बट वो कुछ समय के लिए होगा, उसके बाद वो चला जाएगा। जो रिस्क है वो सेल्फ गोल का है, एंड लेट मी टेल यू हाउ इट इज। ऑन द लेफ्ट साइड यू कैन सी नोटेड कॉन्स्टिट्यूशनल लॉयर फली साम नरीमन, इनको पद्म विभूषण अवार्ड दिया गया है, विच इज़ द सेकेंड हाइएस्ट सिविलियन अवार्ड इन द कंट्री। Of course, he has done lots of work. He is noted constitutional lawyer, and that's where he gets Padma Vibhushan. On the other hand, is Gulam Dastagir. Does anyone even know who he is? What work he has done? Not even one man in this audience. Gulam Dastagir was assistant station master in Bhopal in 1984. On that fateful winter night when Union Carbide plant leaked poisonous gas, he was there on Bhopal station. Union Carbide factory railway track ke pass mein thi. And please go back to 1984, na mobile phone tha, na WhatsApp tha, na 24/7 television tha. Koi communication nahi tha ki Union Carbide ke plant mein se gas leak ho raha hai. Usne हवा में महसूस किया कि कुछ चीज़ गलत हो रही है। उसने कॉल लिया कि जो ट्रेन भोपाल के रेलवे स्टेशन पे खड़ी है जिसमें हजारों पैसेंजर्स बैठे हैं उसको अपने समय के 10 मिनट पहले रवाना कर दो। प्रोबेबली भारत के रेलवे के इतिहास में पहली बार किसी ट्रेन को 10 मिनट पहले रवाना कर दी, उन हजारों पैसेंजर्स की जान बच गई। रात भर बाहर से भोपाल में ट्रेन आने वाली थी। गुलाम दस्तगीर ने अपने रिस्क पे, अपने जोखिम पे उन ट्रेनों को भोपाल के बाहर ही अटका दिया। अगर वो ट्रेन आती तो यूनियन कार्बाइड की फैक्ट्री के पास गुजरती और सारे के सारे पैसेंजर्स मर जाते। उसने हजारों पैसेंजर्स की जान बचाई बाई टेकिंग द रिस्क दैट देर इज समथिंग रॉन्ग। इट वॉज हिज हंच, देर वॉज नो प्रूफ, देर वॉज नथिंग अवेलेबल। He just took a call on the hunch. Obviously, over a period of time, as gas leak started spreading, people started rushing to Bhopal railway station. And Gulam Dastagir, throughout the night, kept on making arrangements so that people can be sent to hospital. His own family was exposed to gas leak as they stayed near Union Carbide factory. He didn't care for his family. He lost some of his family members. Because he was exposed to gas, his own health deteriorated. And for doing this great job, for saving lives of thousands of people, for not caring about his own family, for not caring about his own health, what did we give him? None of us even remember him. On the other hand, Mr. Fali Sam Nariman represented Union Carbide. And in the world's largest industrial disaster, he absolved Union Carbide. He got Padma Vibhushan. Of course, he got Padma Vibhushan for many other work done. So we can't dispute Padma Vibhushan to him. But doesn't Gulam Dastagir also receive Bharat Ratna? He doesn't get anything. Post-retirement, for maintaining his deteriorating health, he has to spend his own money. This is the kind of self-goal we are capable of making.
in 2019 elections, we have to ensure that we get a stable government, a government which will carry forward this reform process, which will ensure that we grow at a faster pace, which will ensure that from fifth largest economy, we become, over a period of time, third largest economy and second largest economy. If we can do that, then certainly equity market will deliver great return to investors. If we can't do that, then obviously equity market will remind you a huge roller coaster ride. These are all the risk factors which you have to read before you make investments. You can follow us on Facebook. Our page is www.facebook.com/KotakMF. Or you can follow us on Twitter at KotakMF or at Nilesh68, where we share this kind of tidbits about market. Try to educate investors. Try to ensure that his Duryodhan remains under control. Try to ensure that he follows the right path of investment. Thank you. Wish you all a happy investing experience. Hindi mein ek muhavra hai, doodh ka doodh aur paani ka paani kar dena. So this is something what we just heard. Facts do not cease to exist because they are ignored. The art of reading between the lines is as old as manipulated information. Yet the deepest truth are best read between the lines. People have a responsibility, especially with today's media, to read between the lines. And that is what I think Nilesh ji just told us. So many facts which probably none of us were aware of. I would now request PIFA President, Mr. Dhairyashil Patil, and past President Praveen Chhajed to felicitate Mr. Nilesh Shah. Thank you, sir.